इस मेरा भाई नवीन आप देख रहे हैं नफिन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे वन प्लस नॉट CE4 के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, साउंड शो नहीं कर रहा है, तो गाइस आप कैसी है प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप साउंड मोड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो गाइस यहाँ पे आप हमेशा परमानेंटली रिंगिंग वाला ऑप्शन को ही सेलेक्ट करके रखिएगा, क्योंकि इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह या फिर कॉल्स वगैरह प्राप्त होता है तो आपको साउंड भी सुनाई देता है। तो आप इस यहाँ से रिंगिंग वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिएगा। एंड यहाँ से गाइस आप देखिए मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा गाइस, बढ़ा दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन एंड रिंगटोन साउंड आपके फ़ोन पे सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट नहीं होगी तो यहाँ से आप सेट कर दीजिएगा। तो इस स्टेप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा। तो गाइस आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।